हेलो एवरीवन, दिस इज़ मृत्युंजय कुमार एंड यू आर वाचिंग फार्मा ट्यूबर। आज का हमारा टॉपिक है ग्रिलिंटस सिरप। ग्रिलिंटस सिरप के बारे में हम जानेंगे क्या है, कैसे इसके यूजेस क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं और इसका डोजेज क्या है और इसमें कौन कौन से कॉम्बिनेशन है। तो सबसे पहले ग्रिलिंटस सिरप के बारे में जान लेते हैं। यहाँ जैसे ग्रिलिंटस सिरप एक एंटी एलर्जिक नॉन नार्कोटिक्स कफ सप्रेसेंट है और ये मैन्युफैक्चर्ड है वर्टेक्स फार्मास्यूटिकल्स की तरफ से और ये फ्लू में कफ सप्रेसेंट है। ओके, ये कफ को ख़त्म करने में मदद करता है आपकी। और इसका प्राइस है 104, मतलब 104 रुपये की आपको मिल जाएगी। और इस पे ही इसका डोजेज लिखा गया है कि डोज़ आपको कैसे लेना है, लेकिन कोई भी डोज़ आपको फिजिशियंस के प्रेस्क्राइब पे ही लेनी चाहिए। ये है ग्रिलिंटस सिरप, ये आपको 100 ml में मिलता है। एंड इसके बारे में आगे हम इसके यूजेस और वर्क्स के बारे में डिस्कस करेंगे। बने रहिए इस वीडियो में। नाउ हाउ ग्रिलिंटस सिरप वर्क्स, इसके अंदर क्या कॉम्बिनेशन है ये देखेंगे। तो इसके अंदर पहला कॉम्बिनेशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फैन हाइड्रोब्रोमाइड और दूसरा है क्लोरोफेनारामिन मेलिएट और तीसरा है गुआफेनेसिन और चौथा है अमोनियम क्लोराइड सिरप। ये कुछ कॉम्बिनेशन है जिस पे ये सिरप वर्क करती है। और आप बहुत सारे कॉमन ऐसे ही कफ सिरप में आपने क्लोरोफेनारामिन मेलिएट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड की कॉम्बिनेशन देखी होगी, लेकिन इसमें 2 एक्स्ट्रा और भी कॉम्बिनेशन है जो कि इस सिरप को ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाती है। नाउ इसमें देखेंगे कि जो इसमें कॉम्बिनेशन है इसके यूज़ क्या होते हैं। क्लोरोफेनारामिन एक एंटी एलर्जिक है जो कि एलर्जी जो सिम्टम्स हैं जैसे आपके रनिंग नोज़, वाटरी आइज़ और स्नीजिंग है, उन सब को वो कंट्रोल करता है यानी रोकता है, ठीक है, और उसको फिर रिलीफ देता है। और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन क्या है, वो कफ सप्रेसेंट है जो कि आपके कफ को रिलीफ दिलाएगा उसकी एक्टिविटी को रिड्यूस करके, ठीक है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन इज़ अ कफ सप्रेसेंट दैट रिलीव्स कफ बाय रिड्यूसिंग द एक्टिविटी ऑफ कफ सेंटर इन द ब्रेन। और जो मेन दो है इसमें क्लोरोफेनारामिन, वो एक एंटी एलर्जिक है विच रिलीव्स एलर्जी सिम्टम्स लाइक रनी नोज, वाटरी आइज एंड स्नीजिंग। एंड इसमें अमोनियम क्लोराइड और गुआफेनेसिन भी है, तो वो एक एक्सपेक्टोरेंट्स की तरह काम करते हैं जो कि डिक्रीज करता है स्टिकनेस ऑफ म्यूकस एंड हेल्प्स इन इट्स रिमूवल फ्रॉम द एयरवेज। अबाउट ग्रिलिंटस सिरप, ग्रिलिंटस सिरप is a cough suppressant that helps in providing relief during common cold and flu. It helps in clearing the airways, getting the phlegm out of respiratory tract, treating watery eyes, itching etc. यानी जो ग्रिलिंटस सिरप है ये कफ सप्रेसेंट है, यानी जो आपके कफ है उसको बाहर निकालता है और जो आपको जो सर्दी में या फ्लू में आपको रिलीफ प्रोवाइड कराता है। बेसिकली आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक को में जो कफ जमा है इसको वो एकदम क्लियर करता है और आपके जो एयरवेज है उसमें जो कफ जमा हुआ है उसको वो पूरी तरह से क्लियर करता है। ये इस ग्रिलिंटस सिरप्स के बारे में था। और इसका यूजेस है, ग्रिलिंटस सिरप इज़ जनरली यूज टू ट्रीट सिम्टम्स ऑफ कॉमन कोल्ड बट देर आर सेवरल अदर यूजेस वेयर इट कुड बी टेकन, ठीक है। यानी कॉमन कोल्ड में तो ये लिया जाता है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ इसके यूज़ हैं। पहला है फ्लू में आप ले सकते हैं अगर आपको कफ है। ड्राई सिरप भी है, ड्राई कफ भी है, लेकिन ड्राई कफ में हमेशा ये इफेक्टिव नहीं रहता है, इसको मैं कंसर्न करूँगा कि आप ड्राई कफ में ना लें, बाकी आपके डॉक्टर जैसे आपको प्रेस्क्राइब करें। इसके अलावा कोल्ड में और म्यूकस और फेलगम, ब्रोंकाइटिस, एलर्जी, वाटरी आइज, कंजेशन, है फीवर और कॉमन कोल्ड से रिलीफ कराने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और नाउ इसको ग्रिलिंटस सिरप को कैसे लेना है, तो कोई भी मेडिसिन हो सबसे पहले तो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन और डायरेक्शन पे ही लेना चाहिए, लेकिन इसका कोई डोज फिक्स नहीं है। जो एज है, जेंडर है, उसके हिसाब से इसकी डोजेस की दी जाती हैं,
लेकिन अगर आप कोई भी डोज लेना चाहते हैं तो आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। और अन्यथा इसको आप भोजन के बाद चम्मच या 1 चम्मच ले सकते हैं 2 टाइम एक दिन में। और इसको लेने के बाद आपको पानी नहीं पीना है, क्योंकि कोई भी सिरप आपको लेने के बाद पानी नहीं पीना है। लगभग वो थोड़े गले में थोड़े देर तक उसको छोड़ देना है, उसके बाद आप पानी पी लीजिए। और ये इसका यूज़ है कि किस तरह से इसकी डायरेक्शन है। और अगर इसमें कभी कोई ओवरडोज या कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट आता है तो आप अपने डॉक्टर्स को तुरंत कंसल्ट करिए। ग्रिलेंटस सिरप, तो जो ग्रिलेंटस सिरप है ये, इसमें देखिएगा यहाँ पे सबसे पहले ही इसके नीचे लिखा गया ये एंटी एलर्जिक है और नन नारकोटिक्स कफ सप्रेसेंट है। यानी एंटी एलर्जिक मतलब अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है, लाइक किसी भी चीज़ से एलर्जी हो सकती है, धुएं से, किसी खुशबू से, फूलों की खुशबू से, डस्ट से, तो उससे भी आपको कफ जनरेट हो सकता है और फिर आपको खांसी हो सकती है और फ्लू हो सकता है। तो ये एंटी एलर्जिक भी है और ये इसको यूज़ करने से वो एलर्जी जो है उसको वो ख़त्म हो जाता है। सो जो ग्रिलेंटस सिरप है वो एंटी एलर्जिक है और नन नारकोटिक्स है, यानी इसमें कोई भी ऐसा नशीला पदार्थ यूज़ नहीं किया गया है, कंटेंट यूज़ नहीं किया गया है। सो ये काफ़ी सेफ भी है। और